सत श्री अकाल जी। एक संदेश लेके आए हैं आज तुहाडे तक। मेरे फादर साहब 26 जनवरी 2023 ਨੂੰ ਸਰੀਰਕ रूप ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ अलविदा कह गए सी, पर एक संदेश ਜਿਹੜਾ हमेशा ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦਾ, ਮਾਨਵਤਾ ਦੇ ਭਲੇ ਦਾ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਬਰਸੀ यानी ਇਹ 26 जनवरी 2024 ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ एक HLA टाइपिंग टेस्ट और ब्लड डोनेशन कैंप लगान जा रहे हैं। तो मैसेज नूं ज़्यादा तो ज़्यादा सर्कुलेट करिया जो जी। तो मैसेज की है जी, उन्हां दे नाल ना हमेशा एक कंपास रहिंदा सी, तां मैं इहदे उपर एक कंपास बनाया, वास्तु नाल भी संबंधित सी और कुछ अच्छियां चीज़ां सी उहदे नाल। तां उन्हां दे बारे मेरे श्री पिता जी श्री मिल्ख राय बागला जी, उन्हां दी याद विच असी HLA टाइपिंग टेस्ट जिहड़ा कि थैलीसीमिया दे बच्चों नूं बचाउण दे लई कीता जांदा है, जिहदे नाल टाइपिंग पता लग जांदी है और पता नहीं किहड़ा बच्चा जिन्हों 15-20 दिनों बाद ब्लड लगता है उसकी जान बचाई जा सकती है। तो HLA टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा, जिहड़ा एक सिंपल टेस्ट है, मूँह दे विचों सिर्फ सलाइवा लिया जाता है और उसकी टाइपिंग हो जाती है। जिथे किधरे भी किसी बच्चे नाल तुहाडी HLA टाइपिंग मिल गई, शायद उनकी जिंदगी बचाई जा सकती है। दूसरा ब्लड डोनेशन। ब्लड डोनेशन के बारे आपां नूं चंगी तरह पता है कि ब्लड की बहुत नीड है और हले भी काफ़ी ऐजा है जिथे ब्लड नहीं पहुँच पाता। तो ब्लड डोनेशन कैंप भी लगाया जा रहा जी। तो ये जेडे किते जा रहे हैं 26 जनवरी 2024 नूं किता जा रहा जी। 26 जनवरी 2023 ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸਰੀਰਕ रूप ਵਿੱਚ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਗਏ ਸੀ मेरे फादर साहब। और ਜਿਹੜਾ भी परसन HLA टाइपिंग और ब्लड डोनेशन के लिए आना चाहे तो ये नंबर मेरे बेटे का नंबर है जी 7508982211। ऋषभ बागला का नंबर है जी। और ये ਜਿਹੜਾ HLA टाइपिंग टेस्ट और ब्लड डोनेशन कैंप होएगा, ये मेरा बेटा ओनर है जो ड्रीम इंस्टीट्यूट राजा सिनेमा कॉम्पलैक्स 2nd फ्लोर विशाल मेगा मार्ट फाजिलका, जिसके ओनर मेरा बेटा ऋषभ बागला और मेरे डियर फ्रेंड पवन बुएजा है। तो इस जगह ते कैंप लगाया जाएगा। तो आप सबनों रिक्वेस्ट है कि इहदे लई अगे आओ। HLA टाइपिंग टेस्ट करवाना चाहिए, हरेक परसन नूं करवाना चाहिए, शायद किसी की लाइफ बचाई जा सके। और ब्लड डोनेशन भी बहुत जरूरी है। तो प्लीज़ इस मैसेज नूं ज़्यादा तो ज़्यादा शेयर करना है और 26 जनवरी नूं जरूर पहुंचना है ब्लड डोनेशन और HLA टाइपिंग टेस्ट के लिए। धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू जी।